की बात है, एक आदमी और एक शेर बहुत अच्छे दोस्त थे। हाँ, एक आदमी और एक शेर, लेकिन उनकी दोस्ती कैसे हुई, यह एक लंबी और दिलचस्प कहानी है। बहुत समय पहले की बात है, वह शेर जंगल में रहता था। एक दिन जब वह जंगल में घूम रहा था, उसका पैर एक कांटे पर पड़ गया। शेर जोर से दहाड़ने लगा क्योंकि उसे बहुत दर्द हो रहा था। उसने खुद से कांटा निकालने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो पाया। उसी समय एक आदमी जंगल से गुजर रहा था। उसे शेर की कराहने की आवाज सुनाई दी। उसने सोचा कि शायद कोई जानवर परेशानी में है। जब वह उस जगह पहुंचा, तो उसने शेर को दर्द से तड़पते हुए देखा। आदमी शेर को देखकर डर गया, लेकिन उसके दर्द को देखकर उसे बहुत दुख हुआ। उसने शेर की मदद करने का फैसला किया। डरते हुए वह धीरे धीरे शेर के पास गया और उसके पंजे में फंसे कांटे को सावधानी पूर्वक बाहर निकाल दिया। शेर ने राहत की सांस ली और शुक्रिया अदा करने के लिए उस आदमी को प्यार से चाटा। फिर बिना कोई नुकसान पहुंचाए वह शेर वहां से चला गया। कुछ समय बाद उस जंगल में डाकुओं ने हमला कर दिया। उन्होंने जंगल के जानवरों को पकड़ लिया और गांव ले जाकर उनका इस्तेमाल अपनी कुश्ती प्रतियोगिताओं में करने का फैसला किया। डाकुओं ने उस शेर को भी बंदी बना लिया। एक दिन डाकुओं ने शेर के पिंजरे में एक आदमी को डाल दिया ताकि वे देख सकें कि वह शेर आदमी से कैसे लड़ता है। शेर ने पहले उस आदमी पर हमला करने की तैयारी की, लेकिन जैसे ही उसने उसकी ओर देखा, वह ठिठक गया। वह आदमी वही था जिसने कभी उसकी मदद की थी। शेर उस आदमी के पास गया और उसे प्यार से चाटने लगा। आदमी ने भी शेर को सहलाया। यह देखकर डाकुओं को अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने तुरंत दोनों को आजाद कर दिया। उस दिन से शेर और आदमी सबसे अच्छे दोस्त बन गए। उनकी दोस्ती ने सिखाया कि दया और मदद का प्रभाव कितना गहरा होता है।